तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। मैं आपके लिए फिर से एक वीडियो लेकर आ चुका हूँ गाइस। ये काफ़ी दिनों के बाद आई है वीडियो। काफ़ी दिन हो गए हैं, वीडियो नहीं मिल रही थी गाइस। मैं आप फिर से एक वीडियो लेकर आ चुका हूँ गाइस। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। यह आज वीडियो इस टॉपिक पर होने वाली है कि अपनी वीडियो में फ़नी साउंड कैसे लगाए गाइस, फ़नी इफ़ेक्ट साउंड कैसे लगाए। तो गाइस विदाउट कॉपीराइट होंगे वे। जो गाइस सबसे पहले आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा गाइस, उस लिंक पर क्लिक करोगे। जैसे ही लिंक करोगे तो आपको प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। प्ले स्टोर पर आने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा गाइस। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो गाइस आप इफ़ेक्ट पहले सुन सकते हो, फिर आपको डाउनलोड करने का ऑप्शंस भी मिलेगा। तो गाइस काफ़ी सारे इफ़ेक्ट हैं यहाँ पर, साउंड इफ़ेक्ट्स काफ़ी सारे हैं गाइस। आप अपनी वीडियो में कोई सा भी लगा लो गाइस। मैं आपको चला के बताने वाला हूँ इसे। गाइस प्ले किया। He shock you. I know to hear God. You be mumu. You think say they wise. What are you running? What? Here is God. Oh. गाइस काफ़ी सारे इफ़ेक्ट्स हैं यहाँ पर, आप एक एक चला के भी देख सकते हो गाइस। गाइस अगर आपने अपनी वीडियो में जैसे ऐड करना है, इन्हें डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें डिसमिस कर देना है इसे। इस पे थोड़ा ऐड आता है, ऐड को कर देना है मैं कट करने के बाद आपको माई फाइल में जाना है। माई फाइल में जाने के बाद आपको ऑडियो में जाना है गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर। तो गाइस आपको यहाँ पर काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। तो गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।